हम लोगों ने इस पतरे को वेल्ड करने के लिए दो वेल्डिंग टेक्नोलॉजीज का यूज किया है। पहला है मिग वेल्डर। जब भी आपस में दो मेटल शीट्स को साथ में वेल्ड करना होता है, दैट मींस अगर दो मेटल शीट सेम लेवल पे हैं और उन्हें हमें आपस में वेल्ड करना है तो यूज किया जाता है मिग वेल्डिंग टेक्नोलॉजी का। और जब भी हमें दो मेटल शीट्स को एक के ऊपर एक वेल्ड करना होता है, जैसे कि हम यहाँ क्वार्टर पैनल पे देख पा रहे हैं, वहां पर यूज किया जाता है स्पॉट वेल्डिंग टेक्नोलॉजी का। आप अगर अपनी गाड़ी के दरवाजे के इंसर्ट्स में रबर बीडिंग हटा के पीछे देखेंगे तो आपको भी स्पॉट वेल्डिंग वहां पर दिखेगी। ये एक बहुत ही स्टैंडर्ड तरीका है कार रिपेयर्स करने का और पैनल रिप्लेसमेंट करने का, और ये बहुत सही तरीका भी है।